सर्दी जुकाम खांसी या गले में खराश, अब घर बैठे पाएं तुरंत राहत। ये है नैनो आयोनिक टेक्नोलॉजी वाला स्टीमर वेपराइजर जो देता है डीप और प्योर स्टीम। कोल्ड एंड कॉफ में तुरंत आराम। फेस स्टीम से पाएं साफ ग्लोइंग स्किन। यूवी स्टीम स्टेरिलाइजेशन, हर बार हाइजीनिक और सेफ। कॉम्पैक्ट और इजी टू यूज, पूरे परिवार के लिए बेस्ट। एक मशीन कई फायदे, हेल्थ भी ब्यूटी भी। तो देर किस बात की, आज ही अपनाइए ये स्मार्ट स्टीमर और पाएं हेल्दी सांस और हेल्दी स्किन। ऐसे ही कमाल के गैजेट्स की जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए आपका अपना चैनल फ्लिप्स ऑन गैजेट।